सुबह सुबह बिस्तर छोड़ना शायद ही किसी को अच्छा लगता है, लेकिन घर के काम, दफ्तर और कॉलेज के लिए नींद से जगना ही पड़ता है। आजकल के लोगों की ज्यादा नींद टोन अलार्म से ही खुलती है, लेकिन क्या आप जानते हैं सुबह का टोन अलार्म सुनना आपकी सेहत को बिगाड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, सुबह सुबह का अलार्म टोन सुनना आपके बॉडी और माइंड पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। ज्यादातर लोग टोन अलार्म और मोबाइल से अलार्म लगाकर तकिए के पास रखकर सो जाते हैं और ऐसा करने से रेडिएशन खतरा होता है, जो आपके बॉडी और माइंड के लिए खतरनाक हो सकता है। जिस तरह आपको बेड पर जाते ही अचानक से नींद नहीं आती, ठीक उसी तरह नींद से जगने के लिए थोड़े समय की जरूरत होती है, लेकिन अलार्म की तेज आवाज नींद में अचानक से खलल डालती है। इससे बॉडी का सर्काडियन प्रोसेस बिगड़ जाता है। सर्काडियन शरीर का नेचुरल इंडिकेटर है, जो हमें बताता है कि कब सोना है और कब जागना।